नौमौलूद और कमसिन बच्चों में बहरापन और कमजोर समात के मसाइल। वालिदैन की जिम्मेदारी। वालिदैन नौमौलूद बच्चे की कुव्वत समात का बगौर मुशाहिदा करें। अगर बच्चा शोर पर रद्द-ए-अमल नहीं देता, अगर बच्चा आवाजों पर मुतवज्जे नहीं होता, अगर बच्चा अचानक आवाज पर नहीं चौंकता, अगर बच्चा लोरी से महजूज नहीं होता, तो समाती मसाइल की इन अलामात को हरगिज नजरअंदाज न करें। समाती मसाइल का बरवक्त इलाज करवाएं। समाती मसाइल का इलाज करवाने के लिए आयशा बशीर हस्पताल से रुजू करें। आयशा बशीर हस्पताल का शोबा समात जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता है। यहाँ हर उम्र के समाती मसाइल का इलाज किया जाता है। यहाँ आलाए समात की तनसीब से सुनने की इस्तेदाद बेहतर बनाई जाती है। आलाए समात आवाजों की पहचान में मदद देता है। आलाए समात सुनने के साथ साथ बोलने की सलाहियत पर भी मुस्बत असर डालता है। आलाए समात जिंदगी की दौड़ में बहरापन की रुकावट का तदारुक करता है।